दोस्तों किस तरह ये लोग गाड़ी को तोड़ रहे हैं। ये लोग इस गाड़ी को तोड़ने के लिए हर प्रकार की वस्तु को काम में ले रहे हैं। पर दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि इस तरह नई गाड़ी को क्यों तोड़ा जा रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि ये क्रेजी XYZ की टीम के द्वारा अमित भाई के साथ किया गया प्रैंक है। लेकिन अमित भाई को ये प्रैंक बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। अमित भाई ने गाड़ी की बुरी हालत देख परेशान हो गए थे, क्योंकि उन्होंने उस गाड़ी को 2 दिन पहले ही खरीदा था। लेकिन क्रेजी XYZ की टीम वाले सदस्यों को उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। वे लोग अमित भाई से एक प्रैंक और करने का वादा किया है। दोस्तों आपको क्या लगता है, वो लोग फिर से प्रैंक करेंगे या नहीं? और इस वीडियो के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताएं।